इन चीजों से थंबनेल बनाकर तुम अपने क्लाइंट से 1000 से 5000 तक तो आराम से चार्ज कर सकते हो। इस एसएफएक्स पैक को यूज करके तुम्हें ये तो नहीं कहना पड़ेगा कि अंकल जी मुझे क्लाइंट दे दीजिए, मेरा गला सूख रहा है। इस पैक में मैं तुम्हें वो सारी चीजें प्रोवाइड करने वाला हूँ जिसे मैं यूज करता हूँ, चाहे वो फॉन्ट्स हो, थंबनेल हो या पीएस। अगर इस पैक का लिंक चाहिए तो जल्दी से इस वीडियो के कमेंट में एसएफएक्स पैक लिखो या टेक्स्ट करो डन, डीएम तुम्हारे पास खुद आ जाएगा। अगर फॉलो किया होगा तो